ये ऑडियो किट ख़राब हो चुका है, तो हमने एक नया किट इसमें इंसर्ट कर दिया, देख सकते हो आप लोग। क्योंकि इसका किट नहीं है, ये A005 स्पीकर का है, तो इसको ऑन करके दिखा। इस ऑडियो किट में पहले वाले से ज़्यादा साउंड दे रहा है और बेस भी ज़्यादा है इसमें। तो आपका भी कोई स्पीकर ख़राब हो गया है तो आप मेरे शॉप में विज़िट करें, हम आपको अच्छे से बना के देंगे और नया किट मेरे पास अवेलेबल है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर फॉलो।